ताज़ी ताज़ी हरी मेथी की जो सब्जी होती है ना उसकी हम बनाने वाले हैं थेपले और गर्मा गर्म थेपले के साथ कुछ तो अच्छा खाने के लिए चाहिए होगा तो भरवा मिर्ची बनाने वाले हैं उसके लिए शुरुआत करते हैं तो सबसे पहले क्या करेंगे हम यहाँ पर एक कढ़ाई रख देंगे उसके अंदर हमें ऑयल ऐड करना है हम यहाँ पे करीब चार चम्मच जीदा ऑयल ऐड कर रहे हैं और ये जो मेथी है ना इसको हमने धो कर के अच्छे से फिर सुखा लिया है और फिर इस तरह से ना इसको एक कपड़े के अंदर बांध करके इसको आप स्टोर कर सकते हैं हमने इसको फ्रीज़र के अंदर रख दिया था और आप देख सकते हैं ये अभी तक इतनी फ्रेश है हरी हरी ही रहती है बिल्कुल भी ऐसे सिकुड़ नहीं जाती है ये तो इस तरह से कीजिएगा और बहुत ही अच्छी रहेगी तो अब ये तेल जो है ना वो गर्म हो चुका है अब उसके अंदर हम ऐड करेंगे अजवाइन तो दो टेबल स्पून जितनी अजवाइन ऐड कर दीजिएगा क्योंकि थेपले के अंदर अजवाइन बहुत ही अच्छी लगती है और साथ में हींग ऐड कर देनी है एक चम्मच जितनी और जो हमने हरी हरी जो मेथी कट करके हमने स्टोर करी है ना वो रख देंगे तो ये ना अभी अभी फ्रीज़र से निकाली है ना तो इसीलिए ये ठंडी हो चुकी है बहुत और आप देख सकते हैं इसके अंदर से धुआँ निकल रहा है तो गर्मा गर्म ऑयल के अंदर डालोगे ना तो इसी तरह से धुआँ निकलता हूँ ना इसके अंदर से ऐसा लगेगा तो यहाँ पे हम मेथी की जो क्वांटिटी है वो ज़्यादा रखेंगे क्योंकि मेथी के थेपले बनाएंगे तो डेफिनेटली मेथी ज़्यादा क्वांटिटी में रहेगी है ना और मेथी बहुत ही अच्छी होती है सेहत के लिए इसके अंदर कैल्शियम मैग्नीशियम होता है आयरन होता है और ऐसा कहते हैं लोग कि मेथी के जो थेपले होते हैं ना उसका असली मज़ा चाय के साथ आता है पर क्या आप लोगों को पता है एक चीज़ जो मैं बाद में बताती हूँ पहले इसके अंदर मसाले ऐड कर देंगे तो इसके अंदर धनिया पाउडर ऐड कर देना है दो से तीन चम्मच जितना और हल्दी पाउडर एक चम्मच ऐड कर दिया है और मिर्ची पाउडर ऐड कर देंगे आप अपने स्वाद के अनुसार मिर्ची ऐड कीजिएगा जिससे कि आपको तीखा नहीं लगना चाहिए ज़्यादा तो हाँ अब इसके साथ ही हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं लहसुन पुदीना धनिया और अदरक की पेस्ट तो दो चम्मच यहाँ पे फ्रेशली चटनी बना करके ऐड कीजिएगा बहुत ही टेस्टी लगेगी और यहाँ पे हमने दो बड़े टेबल स्पून जितना ऐड कर दिया है और थोड़े से मीठे भी तो होते हैं ना थेपले तो हाँ हम तो मीठे खट्टे सारा टेस्ट आता है हमारे थेपले में से तो यहाँ पे गुड़ ऐड कर दिया है एक बोल जितना ऐड कर देना है और अब सब कुछ अच्छे से मिक्स कर देंगे और ध्यान रखिएगा कि इसको ना अब थोड़ी देर के लिए पकने देना है जब तक कि जो गुड़ हमने डाला है ना इसके अंदर वो पिघल जाए ना तब तक हमें इसको, इसको इसी तरह से पकने देना है पर पहले अच्छे से मिक्स कर दीजिएगा जिससे कि सारे मसाले जो है ना वो भी अच्छे से घुल जाने चाहिए अंदर और नमक ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार तो जो हम आटे में नमक डालने वाले हैं ना वो हम इसी के अंदर डाल देंगे क्योंकि हम इसी से आटा गूँथेंगे ना तो नमक दोनों में अलग अलग डालेंगे तो ज़्यादा भी हो सकता है तो ये देखिए अब इसको हमें थोड़ी देर के लिए पकने देना है पकने के बाद फिर गैस की फ्लेम ऑफ़ कर देंगे और ये देखिए इसके अंदर आप देख सकते हैं गुड़ जो है ना वो कम्प्लीटली पिघल चुका है और ये मेथी की भाजी जो है ना अब इसको ठंडा कर दीजिए थोड़ा और फिर ऐड कीजिएगा थेपले के अंदर तो अब हमने यहाँ पे दो बोल जितना गेहूँ का आटा लिया है और उसके अंदर हम एक बोल जितना ऐड करेंगे बाजरी का आटा और फिर उसके अंदर जो हमने मेथी की जो सब्जी बनाई ना वो ऐड कर देनी है और ये थोड़ी सी ठंडी हो ना तभी आप आटा गूंथना चालू कीजिएगा वरना फिर गर्म में तो जल भी सकते हैं और इसके साथ ही हम ऐड कर देंगे एक मुट्ठी भर करके इसके अंदर तिल ऐड कर देने हैं क्योंकि तिल और अजवाइन इसके अंदर दो मेन इंग्रेडिएंट ऐसे होते हैं जिसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है साथ में हम यहाँ पे ऐड कर रहे हैं दही दही हम यहाँ पर तीन चार चम्मची तक ऐड कर देंगे और फिर इसके अंदर फ्रेश मलाई ऐड कर देनी है मतलब अभी जो दो तीन दिन का हमने दूध बनाया हो उसकी जो मलाई बनी हो ना वो ऐड कर देनी है दो बड़े बड़े चम्मच और अब इसको हम गूँथना शुरू कर देंगे तो सबसे पहले ना मेथी को ही अच्छे से आटे के अंदर गूँथ लीजिएगा और फिर जितना ज़रूरत पड़े ना उतना आ, पानी डाल करके आटा अच्छे से लगा देना है तो हाँ सब कहते हैं कि मेथी के थेपले जो है वो चाय के साथ खाने चाहिए पर चाय के साथ खाने से मेथी के अंदर जो आयन होता है ना वो हमारी बॉडी में असर ही नहीं करता है फिर क्योंकि चाय का कंटेंट जो होता है ना वो आयन को दबा देता है इसकी वजह से आयन अपना सारा रोल जो होता है वो लूज़ कर देता है खो देता है तो बने उतना ट्राई करना है कि चाय के साथ थेपले अवॉइड कीजिएगा मेथी के और ये देखिए आटा अच्छे से लग चुका है और ये इसको हमने पानी से गूँ है आप चाहे तो इसे दूध से भी गूँज सकते हैं अब इसकी छोटी छोटी सी लुई बना करके हम इसकी थेपले बना लेंगे तो हम तो पतले बनाते हैं पतले होते हैं ना तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं और ये वाला जो आटा हमें लगाना है ना ये रोटी जैसा सॉफ्ट आटा इसका गूथ करके हम रेडी कर देंगे और ये देखिए थेपले भी बन करके रेडी हो चुके हैं अब इनको हमें दोनों साइड से अच्छे से पका लेना है एक साइड से पक जाए फिर पलट देने के बाद इसको फिर ऑयल थोड़ा सा डाल करके दूसरी साइड से फिर से एक बार रोस्ट कर देना है और कई बार तो ये जो थेपले होते हैं ना अगर आप अच्छे से पतले पतले बेलोगे ना तो ये फूलते भी है तो ये जो फूले फूले होते हैं ना तो अच्छा लगता है इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है क्योंकि एक परत जो होती है ना इसकी क्रिस्पी हो चुकी होती है और दूसरी एकदम नरम नरम होती है तो ये देखिए सारे थेपले हमारे बन कर के रेडी हो चुके हैं अब हम शुरू करते हैं हमारी भरवा मिर्ची बनाने की रेसिपी तो उसके लिए हमने ये जो बड़ी सी मिर्ची होती है ना ये इस तरह से तो वो लेनी है और उसको धो कर के अच्छे से पोछ लीजिएगा पहले और फिर इसको इस तरह से बीच में दम कट लगा देना है और इसके अंदर के जो बीज और स्टेम होते हैं ना इसको इस तरह से रिमूव कर दीजिए जिससे कि ये तीखा ना लगे और ये जो तो स्टेम होते हैं ना वो निकाल देंगे ना तो चबाने में भी नहीं आएंगे और इसके बीज मेनली बहुत तीखे होते हैं तो तीखा कम लगेगा तो ये देखिए इस तरह से पूरा इसको खोखला कर दीजिए अंदर से और सारी मिर्ची को इस तरह से रेडी कर देंगे पहले और फिर इसका मसाला बनाएंगे तो सारे स्टेम्स निकाल दीजिएगा ध्यान रखिएगा कि अगर साइड में भी कोई स्टेम हो या फिर आपको कोई ऐसी डाउटफुल चीज़ लगे कि सड़न हो गई है सड़ गया है तो वो भी आप डिस्कार्ड कर देना है ना अब क्या करेंगे कढ़ाई रख देंगे फिर से और उसके ऊपर हम ऐड कर रहे हैं इसके अंदर एक्चुअली ऐड कर रहे हैं बेसन तो दो से तीन बड़े चम्मच बेसन लेना है अब, अब ये क्वांटिटी आपकी डिपेंड करती है कि आपने मिर्ची कितनी ली है तो हमने यहाँ पे तीन चम्मच लिया है बेसन और इसको अच्छे से भून लिया है जब तक कि ये ना थोड़ा सा इसका कलर चेंज नहीं हो गया ना तब तक, तक इसको भून लेना है इससे क्या होगा कि इसका जो कच्चापन है ना वो सारा निकल जाएगा बेसन का और फिर बाद में तो ये मिर्ची के अंदर पकने ही वाला है है ना तो ज़्यादा नहीं पकाना है इसको मतलब ज़्यादा नहीं भूनना है और फिर इसके अंदर हम तीन बड़े चम्मच ऐड कर रहे हैं धनिया पाउडर धनिया जीरा दोनों साथ में ही पिसवाया है तो दोनों का मिक्स पाउडर है और फिर हल्दी पाउडर और मिर्ची पाउडर ऐड कर देना है और साथ में थोड़ी सी चुटकी भर हिंग इसके अंदर भी ऐड कर देनी है और नमक स्वाद अनुसार डेफिनेटली क्योंकि सबके स्वाद एक जैसे तो नहीं होते कई ज़्यादा नमक वाला खाते हैं कई कम नमकीन खाते हैं और फिर हमने इसके अंदर थोड़ा सा ही ऐड करा है गरम मसाला ज़्यादा नहीं करेंगे बेसिकली हम इसको बनाने वाले हैं हम अपने घरेलू मसाले जो रेगुलर में यूज़ होते हैं वही तो आप चाहे तो गरम मसाला ना भी डलेगा बहुत अच्छा लगेगा फिर इसके अंदर हमने थोड़ा सा ऐड किया है चीनी चीनी हमने एक टीस्पून जितनी जितने ही ऐड करी है ज़्यादा नहीं और फिर ऐड करना है नींबू का रस तो आधे नींबू का रस ऐड कर देंगे और थोड़ा सा ऑयल ऐड करना है तो देख लिया आपने इसके अंदर ना हमने जो भी सारी चीज़ें ऐड करी है एकदम बैलेंस टेस्ट ऐड किया है नमक भी ऐड कर दिया खट्टेपन के लिए नींबू भी ऐड कर दिया और मीठेपन के लिए इसके अंदर चीनी भी ऐड कर दी अब ये वाली भरवा मिर्ची लगने वाली है एकदम यमी एकदम टैमटिंग तो ये देखिए मसाला रेडी हो चुका है अब मिर्ची ले लेंगे और फिर इसके अंदर हमें भर देना है ये मसाला तो इसके अंदर ऑयल जो है ना वो एक टेबल स्पून ही डालना है ज़्यादा नहीं डालना है वरना फिर ये ना आटे की तरह घूझ जाएगा और हमें वो नहीं करना है हमें इसको पाउडर ही रखना है तो ये देखिए इसको दबा करके अच्छे से भर दीजिएगा जिससे कि ये खुल ना जाए और खुल जाएगा तो फिर सारा मसाला बाहर आ जाएगा फिर क्या फ़ायदा भरने का है ना अब ये देखिए हमने सारी मिर्चियाँ तो इस तरह से भर कर के रेडी कर ली है अब आप जो भरवा मिर्ची बनाते हैं आपके घर में जो भरवा मिर्ची बनती है उसमें क्या क्या मसाले पड़ते हैं वो मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा ठीक है और आप किस तरह से बनाते हैं वो भी अगर कमेंट नहीं करोगे तो मुझे पता कैसे चलेगा कि आपका टेस्ट कैसा है और आपको क्या पसंद है और अगर मुझे मेरी रेसिपी में मैंने कुछ बोलने में ऐसा बोला हो कि आपको ना पता चले तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हो यार मैं थोड़ी ना कोई एक्सपर्ट हूँ जो मुझे सारी चीज़ों के सारे नाम सब लैंग्वेज में पता होंगे नहीं ना तो फिर आप मुझे कमेंट में पूछ लीजिएगा और फिर हमने ऑयल गरम करने के लिए रख दिया उसके अंदर राई जीरा और हिंग डाल करके ये जो भरवा मिर्ची बनाई है ना वो डाल देनी है और अब इसको हमें थोड़ी देर के लिए पकने देना है करीब चार से पाँच मिनट के लिए ढक कर के पकाएंगे जिससे कि जो मिर्ची है ना थोड़ी सी नरम हो जाएगी और ये देखे थोड़े टाइम के बाद ये अच्छे से पक चुका है और अब क्या करेंगे इसके अंदर ना हम थोड़ा सा इसको मिला लेंगे और आराम से मिलाएंगे जिससे कि ये सारी खुल ना जाए वरना मसाला सारा स्पिल आउट हो जाएगा बाहर आ जाएगा अभी ना जो हमने भरवा मिर्ची के लिए जो मसाला बनाया ना भरवा मसाला अब वो मसाला थोड़ा दो चम्मच इतना पड़ा है ना तो वो भी डाल देंगे जिससे कि है ना अगर किसी को मिर्ची नहीं खानी हो ना तो ये मसाले वाला जो ऑयल होगा ना वो भी खा सकते हैं एक्चुअली में वो जो ऑयल होता है ना अगर आप राइस के साथ और किसी रोटी के साथ खाओगे ना तो इतना टेस्टी लगता है ना मैंने ट्राई किया है इसीलिए मैं आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँ तो ये देखिए हमारी मिर्ची भी रेडी हो चुकी है और थेपले भी गर्मा गर्म रेडी हो चुकी है तो सर्व कर लेते हैं तो यहाँ पे हम थेपले ले लेंगे सबसे पहले और थेपले को ना मक्खन के साथ खा करके देखिएगा ये इतने टेस्टी लगते हैं ना और जो घर का आप जब घी बना रहे हो तब जो मक्खन बनता है ना उसके साथ एक बार टेस्ट करके देखिएगा बहुत ही यम्मी थेपले लगते हैं और आप चाहे तो इसे देसी घी के साथ भी खा सकते हैं यानी कि हमारा घर का बनाया हुआ प्योर फॉर्म में घी और थेपले रेडी है और साथ में भरवा मिर्ची भी रेडी है तो बस किस बात की देरी है बना लीजिए और खा लीजिए इसको चटपट चटपट तो आप लोगों ने अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर दीजिए फॉलो कर दीजिए और मिलेंगे हम आपसे अगले व्लॉग में तब तक के लिए कमेंट ज़रूर कीजिएगा लाइक कर दीजिएगा और हाँ सब्सक्राइब एंड फॉलो सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग और हाँ ये देखिए हमारी चाय भी बन करके रेडी हो चुकी है तो जैसे कि मैंने आपसे कहा कि थेपले के साथ चाय नहीं खानी चाहिए पर कभी कभी खा लेनी चाहिए मतलब पी लेनी चाहिए ऐसा हो तो अगली बार फिर मत पीजिएगा है ना तब तो आयन मिला रहेगा ना मेथी में से तो चलिए मिलते हैं आपसे अगले ब्लॉग में और तब तक के लिए जय श्री कृष्ण